हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, बैक टू माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है आपका हमारे फिर से एक न्यू व्लॉग में। उम्मीद करता हूँ सभी भाई अच्छे होंगे। सो गाइस, अगर चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। कार से रिलेटेड आपको जानकारी मिलती रही गाइस। तो गाइस, जो अभी आए हम अपनी मंडी वाली शॉप से और यहाँ पर हमने अपनी पेटी अभी ओपन करी है। तो गाइस, हमने अभी अपना सामान भी बाहर नहीं निकाला, तो देख सकते हो। सो गाइस, यहाँ से चलते हैं अपनी चाय की तरफ और अपनी चाय को एंजॉय करते हैं। आज अपनी चाय से शुरुआत करते हैं। चल दिखाई से अपनी चाय की तरफ। गाइस, यहाँ आ चुके हैं अपनी चाय और अपनी चाय को एंजॉय करते हैं। सो गाइस, उसका बाद अपने चलते हैं उधर पेटी पर, बैठते अपनी पेटी को क्लियर करते हैं वहाँ साफ अच्छे से। सो गाइस, यहाँ से हमारे जो क्रेटा है ये आगे से डैमेज हो चुकी है और आप देख सकते हो बिल्कुल सामने से। मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। देख सकते हो गाइस, न्यू मॉडल क्रेटा आप देख सकते हो। और ये हमारे मुस्तफ़ा उस्ताद उधर लग रहे हैं अपने वैगनार में डेंटिंग पेंटिंग के लिए, देख सकते हो। तो गाइस, और अभी 1 2 3 अभी 3 गाड़ियों का गाइस एक साथ प्रोसेस चालू। और अभी उस्ताद जी वैगनार में लग रहे हैं, आप देख सकते हो उधर। और उसके बाद इस वैगनार को निपटा कर इसके रेट अप करेंगे। इसको हैंड टू हैंड ही कर देंगे क्योंकि उसमें थोड़ा लंबा काम है, इसमें थोड़ा गाइस क्रेटा जो इसके बम्पर उतार दिया और यहाँ से डैमेज हो चुकी है। और आप देख सकते हो आगे से क्रेटा न्यू मॉडल। सो गाइस, हमारे पास आई है मारुति सियाज पेट्रोल। और जो गाइस इसमें प्रॉब्लम है, ये मिसिंग कर रही है और ये पिकअप नहीं ले पा रही है। तो सो गाइस, अब इसमें हम चेक करते हैं एक बार। और अभी मैंने इधर से अपने लॉक हटाए, तो अभी इनके देखते हैं एक बार प्लग और कोयल अपने चेक करके देखते हैं गाइस। और इसके अलावा और चेक करके देखते हैं गाइस इसमें क्या प्रॉब्लम निकलती है, क्या नहीं निकलती। सो गाइस, एक बार चेक करते हैं और बताते हैं आपको कि इसमें क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है। एक बार इसमें चेकिंग करते हैं पहले गाइस। सबसे पहले अपने चेक करते हैं। जो यहाँ पर सियाज खड़ी थी उसके हैं ये 4 पलक। आप इसकी कंडीशन देख सकते हो, मिसिंग इन्हीं की वजह से कर रही थी, तो हमने अपना 4 पलक न्यू डाल दिए। और ये देख सकते हो गाइस, काफ़ी हालत थोड़ी नाजुक है, पर इतनी नाजुक भी नहीं है बिल्कुल। और थोड़ा यही डाउट लग रहा हल्का फुल्का, बाकी तो थोड़ा सही है। और सो गाइस, मैं अपने रूम की तरफ चला गया था और मैं चला गया गाइस दूध लेकर रूम की तरफ। और उस्ताद जी ने प्लग डाल दिए है और गाड़ी तुरंत रेडी हो गई और तुरंत भेज दी। इतने में आया अपने मैं फिर नहाने लग गया, तो इतने में उस्ताद जी ने गाड़ी बिल्कुल रेडी कर दी। बिल्कुल मुझे भी यही लगा था, तो तभी मैंने उसके 2 लोग हटा दिए थे वायरिंग का। मैंने किया 100% इसका पलकों में दिक्कत है। सो गाइस, आप इस वजह से आप यहाँ पर देख सकते हो, तो आप अंदाज़ा ही लगा सकते हो हमारे पलक थोड़े डैमेज है। तो हल्की फुल्की मिसिंग थी और ठीक झटका से ले रही थी हल्के से, तो इन्हीं की वजह से दिक्कत थी। वो अब बिल्कुल रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हो यहाँ से गाड़ी बिल्कुल जा चुकी है गाइस। सो गाइस, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। कार से रिलेटेड अन्य जानकारी आपको मिलती रहेगी गाइस। उसके लिए सॉरी, मैं आपको दिखा ना पाया, मैं रूम की तरफ चला गया, मैं उधर नहाने लग गया, तो उस्ताद जी ने 2 मिनट में पलक डाला और गाड़ी रेडी। बस थोड़ा सा काम था, 4 पलक डालने में गाइस 10 मिनट का समय भी नहीं लगता पूरा। इसलिए तुरंत गाड़ी रेडी हो गई और तुरंत उस्ताद जी ने भेज दी। अब मैं यहाँ के देख रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पर पलक मिले और गाड़ी हमारी बिल्कुल जा चुकी है। और सो गाइस, अभी आगे देखते हैं कुछ काम आता नहीं आता। सो गाइस, आपकी गाड़ी हल्की मिसिंग मारे और झटके बनाए तो हमेशा यही अपने पलक है। ज़्यादातर आपकी गाड़ी अगर पेट्रोल है तो गाइस एक बार अपने पलक ज़रूर चेक कर लें, पलकों से ज़्यादातर दिक्कत होती है। अगर गाइस यहाँ पे गैप होता है गाइस, मैं आपको दिखा देता हूँ हल्का सा। यहाँ पे गैप है गाइस, ये हमें बिल्कुल अच्छा रखना है, बिल्कुल सीधा। अगर इसका कम हो गया तब भी गाड़ी झटका मारेगी, ज़्यादा हो गया तब भी दिक्कत है। मैक्सिमम नॉर्मल रखना है, जितना अब है इसमें फ़िलहाल देख सकते हो, इतना ही रखना। तो हमारी गाड़ी का यहाँ पर डेंट निकल चुका। और गाइस, आप यहाँ से देख सकते हो, ये हमारी हेडलाइट है। ये हमने इसमें दूसरी, बिल्कुल ब्रांड नहीं गाइस, ये हमने दूसरी इसमें रिप्लेसमेंट करी है। आप देख सकते हो यहाँ से ये हमने दूसरी रिप्लेसमेंट करी और यहाँ से हमारा डेंट निकल चुका। और गाइस, साथ के साथ हमारा जो बम्पर है वो भी आ चुका है। यहाँ से आप देख सकते हो गाइस, यहाँ से हमारा बम्पर था, ये थोड़ा डैमेज हो गया था
तो हमने यहाँ से भी ये रिप्लेसमेंट करा दिया। और आप यहाँ से सामने से देख सकते हो गाइस हमारी गाड़ी को, ये दूसरी लाइट हो गई और यहाँ से अपना डेंट निकल गया। सो गाइस अब इस पे यहाँ थोड़ा ग्राइंडर लगेगा। ग्राइंडर लगने के बाद यहाँ पर पुट्टी भरी जाएगी, तो उसके बाद यहाँ पर प्रॉपर पेंट होगा, देख सकते हो गाइस। क्योंकि ये हमारे ये पूरा हिस्सा ये यहाँ से ये पूरा पेंट होगा गाइस, यहाँ से नीचे से ये फेंटर हमारा जो है पूरा पेंट होगा। क्योंकि अगर हम इसमें थोड़ा पेंट करेंगे तो ये पूरा प्रॉपर अलग दिखेगा, इसलिए हमें पूरा फेंटर ही करना पड़ेगा। तो गाइस अभी वो हमारा बम्पर है, वो उसका कोना है जो उसका आधा हिस्सा हो जाएगा। ऐसा नहीं जहाँ जहाँ पर वो निशान वहीं होगा, इसका आधा हिस्सा होगा, आधा पार्ट, और आधा पार्ट ऐसा ही रहेगा। तो बाकी रफ लग के रविंग हो जाएगी तो हमारी गाड़ी सेट हो जाएगी। सो गाइस देखते हैं क्रेटा में अपनी जो पुट्टी होती है वो लगाई जा रही है, पेंट से पहले लगती है जो। ये हमारा मुस्तफा उस्ताद जी और लगा रहा है अपनी पुट्टी को। और देख सकते हो मैंने आपको बताया था गाइस ये जो हमारा फेंटर है ये पूरा ही पेंट होगा, क्योंकि ये अगर हम यहाँ से करते तो अलग दिखता। और गाइस इधर थोड़ा यहाँ से जैसे बेंड हो गई, इसमें लगी थी तो इधर इसमें टच हो गई थी, यहाँ से बेंड हो गया था तो इसमें निशान पड़ गए थे, तो यहाँ से इस वजह से हमें यहाँ से भी पेंट करना होगा। तो आप देख सकते हो गाइस यहाँ से इस बम्पर की लकीर है जो उसको अलग निकालते हैं। जैसे मान लो हम बम्पर को हटाएंगे तो हमारा बम्पर तुरंत अलग हट जाएगा, देख सकते हो गाइस। यहाँ पर अब ये पुट्टी सूख जाएगी तो उसके बाद गाइस इसकी घिसाई होगी बिल्कुल 0-0, तभी इस पे 0-0 फिनिशिंग होगी। सो गाइस देख सकते हो ये आज हमारे उस्ताद जी बता रहे हैं। तो आज अगर कोई और काम ना आया तो ये हमारी गाड़ी जो क्रेटा ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो इसकी गाइस आप देख सकते हो यहाँ से फिटिंग इसकी लाइट की बिल्कुल 0-0 आ चुकी है। और हमने गाइस इसमें दूसरी लाइट लगाई, इसमें दूसरी लाइट लगा दी है। सो गाइस हम चलते हैं अपनी पेटी वाली शॉप पर, और तब हमारे उस्ताद जी इसको काटेंगे, इसमें पेंट वेंट लगाएंगे, तब इसको आपको दिखाएंगे। तो गाइस चलते हैं यहाँ से अपनी पेटी वाली शॉप पर। तो यहाँ पर हमारे मुस्तफा उस्ताद जी यहाँ पर अपने अस्तर को लगा रहे हैं, और अभी इसको रेगमाल से काटेंगे पानी लगाकर, तभी सेट हो जाएगा, तभी काटेंगे। आप देख सकते हो, देख सकते हो गाइस ये हमारे मुस्तफा उस्ताद लग रहे हैं। अभी फाइनली अभी थोड़ी देर में इस पर अस्तर डलने वाला कटने के बाद। तो यहाँ पर ये पेंट होने के लिए बिल्कुल तैयार है। जो हमारा अस्तर लगा था वो इस पर कट चुका है, एक बार और फिर से अस्तर लगेगा, उसके बाद तब इस पर क्लियर डलेगा लास्ट में। अभी तो इसमें प्रोसेस चालू है, आप देख सकते हो गाइस। और जो हमारे मुस्तफा उस्ताद वो इसमें अभी टेपिंग कर रहे हैं, अखबार लगा रहे हैं गाइस, देख सकते हो। अभी इस पर और अभी इस पर अस्तर और लगेगा, फिर उसके बाद और पट्टी चेक होगी, तब उसके बाद फाइनली इस पर डल पाएगा आखिरी रंग क्लियर बिल्कुल, देख सकते हो गाइस। देख सकते हो ये मैंने आपको बताया था, यहाँ से हमारा आधा बम्पर पेंट होगा, तो आधा ही पेंट हो रहा है गाइस, देख सकते हो। क्योंकि फिर हम यहाँ से कर देते हैं तो मैच नहीं हो पाता, वहाँ से फिर हमने कवर कर रखा। और अब देख सकते हो यहाँ से फाइनली बिल्कुल रेडी, अपनी पेटी बंद कर दी बिल्कुल, आप देख सकते हो गाइस। शाम का मौसम हो चुका, तो गाइस यहाँ से चलते हैं हम अपनी मंडी वाली शॉप पर, और फिर हमें बाद में आना, क्योंकि हमें क्रेटा को दिखाना आपको पेंट हो रही है, तो बाद में आएंगे। तो गाइस यहाँ से चलते हैं ना बंद कर सामने मंडी वाली शॉप पर चलते हैं गाइस। फाइनली अब क्लियर लग रहा, आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल। और यहाँ पर शिफ्ट लगा रखी है, टॉर्च नहीं है तो लाइट ऑन कर रखी है, स्टार्ट है गाड़ी। तो फाइनली इससे क्लियर लग रहा, तो क्लियर लग चुका गाइस अभी भी। और अभी एक बार और लगेगा थोड़ा, अभी इसको सूखने के बाद तब एक बार और क्लियर लगाएंगे फाइनली बिल्कुल। फिर हमारी गाड़ी ये लगा लो रेडी हो चुकी है। उसके बाद इसकी फिर सुबह रबिंग होगी, रबिंग बाद इस पर बिल्कुल क्लियर चमक आएगी फाइनली गाइस। इसको ये अब फ़िलहाल चली जाएगी, तो कस्टमर भाई साहब को हैंड ओवर कर देंगे। तो फाइनली हमारी गाड़ी ये हो चुकी है रेडी, और फाइनल अभी एक बार और लगेगा इस पर सूखने के बाद थोड़ा, तो भी देख सकते हो रेडी हो चुकी है गाइस। चलते गाइस यहाँ पर अपनी मंडी वाली शॉप पर, और यहाँ से गाइस हमारी क्रेटा हो चुका है बिल्कुल रेडी। तो चलते गाइस अपनी मंडी वाली शॉप पर, देख सकते हो। आपको गाइस मैंने बताया था आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, तो गाइस मैंने आपको फुल प्रोसेस दिखाया इसमें जो भी हुआ, देख सकते हो गाइस।
सो गाइज़ हम आ चुके हैं अपनी मंडी वाली शॉप पर और आप देख सकते हो गाइज़ यहाँ से इसमें पेंट हो चुका। और गाइज़ यहाँ पे आया आपने, मैं एक बार यहाँ आ गया, फिर वापसी मैं उसको देखने गया, क्रेटा भी पेंट हुई नहीं हुई, तो मैं उसको देख कर तो गाइज़ क्लियर हो गई और मैंने आपको दिखा भी दी। और सो गाइज़ अब चलते अपने सोने के लिए। आज अपने पास कोई काम नहीं था, हमारे डेंटर पेंटर उस्ताद है, उन्हीं के पास काम था। सो गाइज़ फिर मिलते हैं कल एक न्यू व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अगर गाइस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। कार से रिलेटेड अन्य जानकारी गाइस आपको मैं देता रहूँगा और अच्छे से स्टेप बाय स्टेप दिखाने की कोशिश करूँगा गाइस, बिल्कुल 0-0। सो गाइस अगर आप अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो गाइस दिल से शुक्रिया। और तो गाइस अब चलते हैं अपना सोने के लिए। और गाइस आप देख सकते हो शाम का कुछ इस टाइप का व्यू। गाइस जो मेरा कैमरा वो बिल्कुल इतना खास अच्छा नहीं है, और देख सकते हो गाइस आप अच्छा मस्त व्यू आ रहा देख सकते हो। और गाइस मैं आपको थोड़ा ऊपर चल के दिखाता हूँ और अच्छा मस्त व्यू देखने लायक। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी अच्छा मस्त व्यू हो रहा गाइस, देख सकते हो क्या सोसाइटी है गाइस, इधर बहुत अच्छी मार्केट गाइस। और शाम का नज़ारा कुछ गाइस देखने लायक होता, अच्छा बहुत मस्त देखने लायक होता गाइस। चलते हैं गाइस अपने सोने के लिए, तब तक के लिए बाय बाय। फिर मिलते हैं गाइस कल एक न्यू व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।